વર્તમાન સમયમાં પાણી એ પ્રાણ પ્રશ્ન બની રહ્યો છે ત્યારે અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશને જળ વ્યવસ્થાપનની દિશામાં નોંધપાત્ર પ્રયાસ કર્યો છે કોર્પોરેશન દ્વારા વરસાદી પાણીના સંગ્રહ માટે પરંપરાગત ખંભાતી કુવાનું નિર્માણ કરવામાં આવી રહ્યું છે અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન એક अनोखा प्रयास રૂપે વરસાદી પાણીના સંગ્રહ માટે શહેરમાં પરંપરાગત કૂવાઓનું નિર્માણ કરી રહી છે આ કૂવા ખંભાતી કૂવાના નામે જાણીતા છે પાયલોટ પ્રોજેક્ટ તરીકે શહેરમાં 50 સ્થળોએ કૂવાઓનું નિર્માણ કરવામાં આવી રહ્યું છે પદાધિકારીઓ એવું માનવામાં આવે છે કે આ પહેલેથી આ પહેલથી અમદાવાદ શહેરમાં ભૂગર્ભ જળનું સ્તર વધશે અને લોકોને પીવાનું શુદ્ધ પાણી પુરું પાડશે भरा जाता है तो एक दो इंच में तो ज़्यादा तकलीफ नहीं होती है पर एकदम ज़्यादा बरसात आ जाए बारिश आए तो उसमें दिक्कत होती है इसके हिसाब से जहाँ जहाँ ऐसा स्पॉट है तो उसमें प्रायोगिक धूरण है पायलट प्रोजेक्ट तरीके से तेर अहमदाबाद में तेर ऐसा खंभा दिख हुआ बनाया हुआ है और वो उसमें पानी के गोलाई उसकी है पंद्रह फीट और गहराई उसके अंदर जो उंडाई है वो करीबन पहल की गई है ये बहुत ही सराहनीय है इस तरह की एक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़नी चाहिए अगर वाटर हार्वेस्टिंग होता है तो उससे काफ़ी कुछ चेंजेस की जो कि हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है और वन ऑफ़ द थिंग इज़ इस कि इससे जल स्तर जो है हमारा अभी का जो है फिलहाल ये पर्टिकुलर रीजन का वो इम्प्रूव होगा काफ़ी ऊपर तक आएगा सेकेंडरी थिंग जो है वो है टी डी एस लेवल दैट कैन बी रिजोल्व और काफ़ी हद से उसमें भी uh, फ़र्क महसूस होगा खम्भाती कुएँ के सर बहुत सारे फ़ायदे हैं क्योंकि जब बारिश में हम देखते हैं कि हर जगह पानी भर जाता है बारिश की वजह से तो जो खम्भाती कुएँ है उससे क्या होगा कि बारिश का पानी सीधा ज़मीन में चला जाएगा और खंभाती कुएँ की बनावट ऐसी है कि वो पूरा हनी टाइप का बना हुआ है कि 25 से 30 फीट गहरा होता है और अंदर का जो पूरा स्ट्रक्चर है वो हनी टाइप का है तो उससे क्या होगा कि जितना भी पानी आएगा तो वो पूरा ज़मीन में चला जाएगा उसके दो फायदे सर एक तो पानी नहीं भरा रहेगा और ज़मीन का जो वाटर लेवल है